कल रात से थोड़ा रनी नोज, नेजल कंजेशन, चेस्ट कंजेशन हो गया बिकॉज यहाँ पर विंटर वेदर तो था ही, लेकिन कल से रेनी वेदर है, यहाँ बारिश भी खूब हो रही है। और मैंने कियान को मेडिसिन तो दी है, मैंने उसके लिए थोड़े घरेलू नुस्खे यूज कर रही हूँ, जिसमें मैंने जो हम बोलते हैं अजवाइन की पोटली बनाते हैं बेबी के लिए, बस मैं अजवाइन को भूनकर उसकी पोटली बनाने वाली हूँ। जो आपको करनी है वो, आप जिस रूम में बेबी को सुला रहे हो या बेबी जिस रूम में है उसमें आपको कपूरदानी में 2-3 कपूर रखने हैं। आफ्टर दैट थोड़ा अजवाइन रखना है और उसको स्टार्ट छोड़ देना है, जिससे भी बेबी का नेजल कंजेशन या चेस्ट कंजेशन होगा वो थोड़ा कम हो जाएगा। तीसरी चीज जो फ्रेंड आपको करनी है वो है ये है नटमैग, जिसे हम जायफल कहते हैं। और मैंने केसर के 2-3 थ्रेड लिए हैं। आपने केसर तिलक के बारे में तो सुना ही होगा कि केसर तिलक लगाने से नेजल कंजेशन भी कम होता है। ये मैंने स्टोन के ऊपर ये केसर ले लिया है, नटमैग।